दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे खर्राटे से परेशान है तो कैसे ठीक करें। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। बहुत से लोगों को नींद में खर्राटे आने की समस्या होती है। इससे दूसरे लोगों को कुछ परेशानी तो होती है, पर जिन्हें खर्राटे आते हैं उनके लिए ये एक बड़ी स्वास्थ्य समस्या हो सकती है। जो लोग खर्राटे आने की परेशानी से जूझ रहे हैं उन्हें इसे गंभीरता से लेना चाहिए और इसे दूर करने के लिए उपाय करने चाहिए। अगर खर्राटों से निजात नहीं मिलती है तो कई तरह की बीमारियां भी हो सकती हैं। जानते हैं किन उपायों से इस समस्या को नियंत्रित किया जा सकता है। खर्राटे आने की समस्या होने पर गर्म घी को नाक में डालने से काफी फायदा होता है। रात में सोने से पहले घी को गुनगुना गर्म कर लें और ड्रॉपर की मदद से 2-4 बूंद घी नाक में डाल लें। इससे राहत मिलती है। रात में सोने के आधा घंटा पहले हल्दी मिला दूध पीने से भी काफी फायदा होता है। हल्दी मिला दूध पीने से और भी कई तरह के स्वास्थ्य फायदे होते हैं। इससे शरीर का दर्द भी कम होता है। खर्राटों को कम करने में ये उपाय कारगर साबित हुआ है। रोज सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची का पाउडर मिलाकर पीने से भी फायदा होता है। अगर ऐसे भी इलायची का सेवन करते हैं तो खर्राटों की समस्या में फायदा होगा। पुदीने के तेल की कुछ बूंदें गुनगुने पानी में डालकर गरारे करने से भी खर्राटों की समस्या में फायदा होता है। पुदीने के तेल से नाक के अंदर छिद्रों की सूजन कम हो जाती है। चाहे तो नाक में पुदीने का तेल डालकर भी सो सकते हैं। जैतून का तेल सांस लेने में होने वाली हर तरह की परेशानी को दूर करने में सहायक होता है। गुनगुने पानी में थोड़ा शहद और जैतून का तेल मिलाकर पीने से खर्राटे लेने की समस्या में काफी राहत मिलती है। सोने से पहले थोड़ा सा जैतून का तेल नाक पर लगाकर सोना चाहिए। इससे भी इस समस्या में काफी राहत मिलती है। दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट जरूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो लाते रहे। धन्यवाद दोस्तों।